कोरोना की खतरनाक रफ्तार अब हम सबको डरा रही है। बुधवार को 1,99,000 के करीब मतलब 2 लाख के आसपास कोरोना के केस रिपोर्ट हुए, जो महामारी शुरू होने से अब तक के एक दिन का सबसे बड़ा आंकड़ा है। इतना ही नहीं, कोरोना से एक दिन में मौत का आंकड़ा भी अब 1000 के पार जाने लगा है और इसमें सबसे बड़ा एपिसेंटर अब देश की राजधानी दिल्ली बनता हुआ नजर आता है। वहीं उत्तर प्रदेश में पिछले एक हफ्ते में 204% मामले बढ़ गए हैं। हुसैन, हालात बेहद नाजुक हैं। सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा रद्द कर दी गई है। ऐसे में आम हो या खास, कोरोना किसी को नहीं छोड़ रहा। उत्तर प्रदेश के तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। दरअसल कोरोना किस रूप में आपके शरीर में आ जाएगा, ये किसी को नहीं पता। हर दिन इसके नए नए लक्षण सामने आ रहे हैं, नया वेरिएंट है और जब तक टेस्ट से कोरोना इन्फेक्शन तय हो पाता है तब तक देर हो जाती है, कंडीशन सीरियस भी हो जाती है और देर से ट्रीटमेंट कई बार जान जाने की वजह बनता है। बिल्कुल मीनाक्षी, और इस वक्त सबको बहुत हाई अलर्ट रहने की जरूरत है। लक्षण कोई भी हो, तुरंत कोरोना टेस्ट करवाएं, हमेशा मास्क पहनें और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें। छोटी सी छोटी परेशानी को नजरअंदाज बिल्कुल ना कीजिए, चाहे वो सिर दर्द हो, कंधे में तकलीफ हो या फिर पेट से जुड़ी कोई परेशानी। इन तमाम मामलों में फौरन कोरोना टेस्ट करवा के इत्मीनान में आइए। कोरोना की नई स्ट्रेन में सिरदर्द, फ्रोजन शोल्डर की शिकायतें भी आ रही हैं। हालांकि नॉर्मल सिरदर्द और कोरोना की वजह से सिरदर्द में फर्क करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फर्क करने का ये तरीका आसान है कि अगर सिरदर्द लगातार 72 घंटे से ज्यादा हो रहा है तो ये कोरोना का सिग्नल हो सकता है। अगर सिरदर्द पेन किलर से भी ठीक नहीं हो रहा है और इसके साथ कंधे में दर्द या अकड़न की परेशानी है, जिसे हम फ्रोजन शोल्डर कहते हैं, इंडाइजेशन की भी शिकायत है, तो कोविड टेस्ट कराने में आप देर मत कीजिए। मीनाक्षी, इसीलिए हम इस बहरूपीय कोरोना को पहचानने और इलाज के तरीके लगातार बता रहे हैं। आज कोरोना के साथ साथ सिरदर्द, स्पाइनल प्रॉब्लम्स की परेशानी के यौगिक और आयुर्वेदिक उपाय स्वामी रामदेव से जानते हैं। स्वामी जी हमारे साथ जुड़ भी चुके हैं। स्वामी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्रणाम स्वामी जी। बहुत बहुत प्रणाम आपको भी हुसैन भाई, मीनाक्षी बहन आपको भी। आज दोनों मेरे साथ आप फ्लोर पर हैं जी। तो हम सब कोरोना को हराएंगे अपने आप को मजबूत बना करके। तो देखो, कोरोना प्रोटोकॉल्स का पालन करें, वो सब आप बता चुके हैं। वैक्सीनेशन भी करें, लेकिन वैक्सीन बनाने वाले ये कह रहे हैं भाई हम उसके सामने एक ढाल तैयार कर रहे हैं, आप कोरोना से संक्रमित हो सकते हो वैक्सीन लगाने के बावजूद भी, लेकिन आप मरोगे नहीं। तो हम अब यहाँ से 3 बातें एक साथ कहना चाहते हैं। एक तो डेली यौगिक जॉगिंग करें, सूर्य नमस्कार करें, भुजंगासन करें, अपनी इम्यूनिटी को इतना ज़बरदस्त बढ़ा लें, अपने भीतर वो शक्ति पैदा कर लें। देखो, चलो लोग हमको तो कह सकते हैं कि स्वामी जी आप, मीनाक्षी जी ये तो डेली योगाभ्यास कर रहे हैं। ये मेरे साथ इधर खड़ी है, क्या नाम है आपका? मंजू। इसके पति को हुआ, इसने पति को, पूरे परिवार को संभाला और खुद को नहीं होने दिया। अब ये लाइव एग्जाम्पल्स हैं मेरे साथ। लंबे लंबे श्वास, और देखो यदि हमारा लीवर, किडनी, पेनक्रियाज आते हैं, लंग, हार्ट, ब्रेन, नर्वस सिस्टम, पूरी इम्यूनिटी मजबूत है तो कोरोना आएगा और अपने भीतर पहले तो घुस नहीं पाएगा, और यदि घुस भी गया तो कोरोना बेमौत मरेगा, हम बेमौत नहीं मरेंगे। लंबे लंबे श्वास। तो देखो, सबसे पहले अपने आप को, जब मैं अपने आप को बोल रहा हूं तो इसमें लीवर, किडनी, यूट्रस, ओवरी, प्रोस्टेट आते हैं, पेनक्रियाज, लंग, हार्ट, ब्रेन, नर्वस सिस्टम, पूरी बॉडी का स्ट्रोंग होना जरूरी है। आंखें कमजोर होगी तो आंख पर ही अटैक कर देगा। या मेरे साथ एक भाई हैं कमल किशोर जी, वो आंखों से अब धुंधला देख पा रहे हैं, कोरोना होने के बाद उनकी आंखें चली गई। एक भाई है मेजर विजय आर्य जी, अब उनकी भी आंखें कोरोना के बाद चली गई थी। तो आज ये सारे एग्जाम्पल्स मेरे पास में हैं, क्योंकि कोरोना ने जो तबाही मचाई है उसका मंजर पूरे देश में देखने को मिलता है मेरे पास, क्योंकि लगभग 1000 लोग यहाँ हर समय उपचार के लिए रहते हैं और सब तरह के ये यौगिक जॉगिंग करते हुए मैं बता रहा हूँ। उनके एक्सपीरियंस को मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ। अब ये डॉक्टर है मेरे बाईं तरफ कर रहे हैं, राजीव जी और वंदना जी। अब इनका कोरोना के बाद पेट ऐसा खराब हुआ, अब तक वो पेट सेट नहीं हुआ है, उसकी डायबिटीज अब सेट है अभी। तो लंबे लंबे श्वास आराम आराम से करें
और जो पूरे बैठ सकते हैं तो पूरे बैठें, पूरे उठें, अपनी इम्यूनिटी को, अपने आप को पूरा मजबूत बनाएं। जितना बना सकते हैं तो हम सामान्य, मध्यम या तीव्र गति से फास्ट जितना कर पाएँ। चलो अब ये करो। लेकिन यहाँ पर हैं हमारे भाई जितेंद्र जी, उन्होंने, नरेश जी, ये मेरे दाएं तरफ हैं, ठाड़े ठाड़े नोएडा से आपके पड़ोस से आए हुए, जय इंडिया टीवी का ऑफिस है। इन्होंने कोरोना हुआ और उसको हरा दिया और उसको अपने ऊपर प्रभावी नहीं होने दिया। इसका तो नरेश इतना देखने में सबसे ठड़ा दिख रहा है, 6 फीट का जवान है। इसका लंग सिकुड़ गया था, इसने योग किया, गिलोय का काढ़ा पिया, कोरोनिल स्वासारी का प्रयोग किया, राणु तेल डाला और अपने सिकुड़े हुए लंग को अच्छा कर लिया। कितने दिन लगे थे? 15 से 20 दिन में। हाँ, 15 से 20 दिन में अपने उस बिगड़े हुए लंग को ठीक कर लिया। फिर दोबारा टेस्ट करवाया अपने लंग का? जी टेस्ट कराया। क्या बोले फेडो? अब ठीक है बिल्कुल जी। अब बिल्कुल ठीक है। हाँ। और कोरोना के कारण से बीपी, शुगर, पेट खराब तो नहीं हुआ? नहीं, मेरे को जो याददाश्त में कमी आई जी, और एक ये फेफड़े सुकड़ गए थे, बस ये। याददाश्त में कमी आई, लौट रही है ठीक ठाक? हाँ जी बिल्कुल बढ़िया। अब वापस याददाश्त लौट रही है। और मेधावटी खा रहे हो? आपकी जितनी दवाई हैं जी सारी खा रहा हूँ जी मैं। मेधावटी ले रहे। वैसे आजकल मैंने भी सुबह सुबह बादाम, अखरोट अभी भी पी लिया, क्योंकि मुझे पता था जोर से योग कराने वाले हो। हाँ। और बीपी किस चीज ने ठीक कर लिया? ये स्वामी तीनों जी है एक साथ ही। ये मंजू, पराग और जितेंद्र, तीनों ने अपना बीपी ठीक कर लिया योग से ही। तो ये सबको करना है। योगिक जोगिंग कुछ कह रहे थे आप? स्वामी जी, तो कोरोना की वजह से, नमस्कार स्वामी जी, कोरोना की वजह से एक बार फिर से दवाई छुड़ा दिया, नेगेटिव इमोशंस हावी हो रही हैं। स्वामी जी बीपी जी। ऐसे में अभी यहाँ 3 दिन से बिल्कुल बंद। 3 धुआंधार योगाभ्यास करवा दीजिए। यौगिक जॉगिंग तो आपने करवा दी है। कुछ पल के लिए लोग सब कुछ भूल जाएं और बिल्कुल तरोताजा हो जाएं। कोरोना का खतरा बिल्कुल दूर हो जाए। तो यौगिक जॉगिंग, अब सूर्य नमस्कार चलेगा इसके बाद। तो यौगिक जॉगिंग के 12 पोज, इससे हाथ, पैर, पेट, पीठ, पूरे शरीर का सर्वांगीण व्यायाम हो जाता है कंप्लीट फिटनेस के लिए। ये 12 अभ्यास। और कोरोना में तो किसी किसी को इतनी खांसी होती है, तो उसके लिए हमने काली मिर्च, लौंग, इलायची, मुलैठी और अदरक मुंह में डाल करके मिश्री के साथ चूसने के लिए बोला हुआ था। खजराल लौंग आदि भी थी, लेकिन अब तो हमने उसका एक जो है कंठामृत नाम का इतना जबरदस्त उपयोग बताया। चलो करो सब, लंबे लंबे श्वास ऐसे। ये तो बहुत अच्छा करने लगे सर ऐसे। ये और ये 12 अभ्यास, जिससे जितना बन पाए। एक बार पसीना छुड़ा दो, तो एक बार पसीना आ जाना चाहिए सुबह सुबह से। ये और फिर सूर्य नमस्कार। चलो, 1 प्रणामासन, 2 ऊर्ध्वाधर, 3 पादहस्तासन, 4 दक्षिणासन संचालनासन, फिर ये पर्वतासन, फिर साष्टांगासन, फिर भुजंगासन, फिर वापस पर्वतासन, फिर वामासु संचालनासन, पादहस्तासन, ऊर्ध्वाधरासन, प्रणामासन। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अब इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।